हेलो एवरीवन, नमस्ते। मेरा नाम प्रियंका है एंड आई एम मदर ऑफ 4.5 year old boy baby. And finally, after several attempts, I make my first YouTube blog. मेरे ब्लॉग में बेसिकली आप लोगों को देखने को मिलेगा डे टू डे लाइफ एंड ऑर्गेनाइजिंग हाउस होल्ड टिप्स, फैशन एंड शॉपिंग हॉल एंड होम डिकोर एंड ऑफ कोर्स फन विद मृदंग. So welcome to my channel मृदंग एंड मी. आज मैं आप लोगों के साथ कुछ टिप्स शेयर करना चाहती हूँ. जब कभी आपको सर्दी और खांसी हो तो इस मेथड का ज़रूर इस्तेमाल करें. मुझे अच्छे से पता है कि आप लोगों में से बहुत सारे लोगों को यह मेथड पता होगा. मैं यह ब्लॉग्स इसलिए बना रही हूँ क्योंकि अभी सर्दियों का मौसम है और हर घर आपको सर्दी और खांसी नज़र आ जाएगा, स्पेशली जिनके घरों में बच्चे हैं और जो बच्चे अभी स्कूल जाना शुरू किए हैं वो अभी बहुत सारी नई चीज़ों के साथ, नए इन्वायरमेंट के साथ एक्सपोज हो रहे हैं, तो उनको बहुत जल्दी सर्दी और खांसी अटैक हो जाता है. और एज अ पेरेंट्स हम उन्हें एलोपैथिक मेडिसिन शुरू कर देते हैं एंड वी स्टार्ट फीडिंग देम एलोपैथिक मेडिसिन. मेरे कहने का मतलब ये है, आप इमीडिएटली जब छोटी मोटी सर्दियाँ हों तो उन्हें इमीडिएटली एलोपैथिक मेडिसिन स्टार्ट ना करें. पहले आप घरेलू उपचार करें. घरेलू उपचार में आपको कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा और ये बहुत जल्दी काम आता है. ये मेरे घर में जब कभी मृदंग और मेरे हस्बैंड को सर्दी या खांसी होती है तो मेरे हस्बैंड बोलते हैं पहले घरेलू उपचार करो. आप लोगों से मैं यही रिक्वेस्ट करती हूँ, जब कभी छोटी सर्दी खांसी हो आप लोगों को तो आप पहले घरेलू उपचार ज़रूर करें. अभी रिसेंटली मृदंग को सर्दी और खांसी हुई थी. मैंने कुछ क्लिप बनाए हैं तो मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ. सो पहला मेथड स्टीम बाथ. ड्यूरिंग विंटर सीज़न आप लोगों को मैं ज़रूर से सजेस्ट करूँगी स्टीम बाथ के लिए. आप स्टीम बाथ ज़रूर करें. स्टीम बाथ करने से हमारा बॉडी रिलैक्स हो जाता है एंड वी फील लाइट. जब कभी आप स्टीम बाथ करें तो बाथरूम का दरवाज़ा अंदर से बंद कर दें ताकि जो भी विंडो हो उसे भी अच्छे से लॉक कर ले ताकि स्टीम बाहर ना जाए. और ट्राई टू टेक अ हॉट बाथ. मेक श्योर वाटर शुड नॉट वेरी हॉट टू बर्न. वार्म वाटर बाथ लेने से स्टीम पानी में होता है जिससे हमारा नोज ईज़िली क्लियर हो जाता है एंड म्यूकस ईज़िली बाहर निकल जाता है एंड देन वी कैन स्लीप वेल. सेकेंड इज़ ह्यूमिडिफायर. जब विंटर सीज़न आता है तो हमारे हवा में नमी की कमी हो जाती है जिसके कारण हमारा स्किन ड्राई हो जाता है, आँखों में इरिटेशन होता है, हमारे होंठ फटने लगते हैं, हमारे थ्रोट में इचिंग होता है, इरिटेशन होता है. तो उसके लिए आप ह्यूमिडिफायर यूज़ कर सकते हैं जो मार्केट में अवेलेबल है. आप ऑनलाइन भी ले सकते हैं. और अगर आप चाहें तो आप घर पे भी ह्यूमिडिफायर बना सकते हैं जैसे कि मैंने बनाया है. थर्ड इज़ हनी. मैं बच्चे, बड़े, जिनको खांसी है, जिनको खांसी नहीं है, सभी को मैं हनी खाने के लिए सजेस्ट करूँगी. 1 से 2 स्पून है. इट कैन बूस्ट द इम्यून सिस्टम. और जब कभी हम हनी लेते हैं तो उससे ऑटोमेटिकली जो हमारे थ्रोट में इरिटेशन होता है उससे हमें रिलीफ होता है. तो आप लोग हनी जरूर. किसी को हनी डायरेक्ट खाना पसंद नहीं है तो 1 कप वार्म वाटर में आप 1 या 2 चम्मच हनी डाल के अच्छे से उसे मिक्स करके भी ले सकते हैं. बहुत सारे प्रॉपर्टीज़ होते हैं जो सभी को पता होगा. ये एंटीऑक्सीडेंट भी होता है, एंटीबैक्टीरियल होता है. अगर आप रेगुलर हनी ले रहे हैं तो इट कैन प्रिवेंट योर फ्यूचर कोल्ड एंड कॉफ. फोर्थ मेथड इज़ होममेड कफ सिरप. मैं आप लोगों को फिर से बताना चाहूँगी कि जब कभी आप लोगों को या किसी छोटे बच्चे को सर्दी या खांसी हो तो इमीडिएटली एलोपैथी मेडिसिन ज़रूर ना करें. इससे कहीं ना कहीं हमारे इम्यून पे इफ़ेक्ट पड़ता है. मैं ऐसा नहीं कहती हूँ कि एलोपैथिक मेडिसिन लेने से आपकी सर्दी खांसी ठीक नहीं होगी, बट इट विल टेक
4 to 5 days to settle down. बट होममेड कफ सिरप में आपको इमीडिएट रिज़ल्ट मिलेगा। बनाने के लिए पहले एक पैन में गर्म पानी उबाल लें, उसके बाद उसमें लौंग, काली मिर्च, अदरक और तुलसी की कुछ पत्तियां डाल दें। उसे अच्छे से बॉईल करें, फिर उसे एक कप में फ़िल्टर कर लें। अगर आप चाहें तो आप इसमें थोड़ी सी हनी भी डाल सकते हैं, क्योंकि छोटे बच्चे को इतनी कड़वी चीज़ पीने की आदत नहीं होती है। तो यू कैन मिक्स 1 स्पून ऑफ हनी। फिफ्थ इज हाइड्रेशन। जब हम बीमार होते हैं तो हम हाइड्रेटेड हो जाते हैं, तो उसके लिए आप गर्म पानी लें। ये बहुत ही बेसिक है एंड सभी को पता है। आप ज़रूर से वार्म वाटर लें। वार्म वाटर में आप चाहें तो हनी भी मिला के पी सकते हैं। ब्लो नोज़ सर्दी के टाइम में बहुत, जब हम ब्लो नोज़ करते हैं तो काफ़ी मात्रा में हमारे जो म्यूकस हैं वो बाहर निकल जाता है एंड वी फील लाइट। जो छोटे बच्चे हैं वो नोज़ ब्लो नहीं कर सकते हैं, तो उसके लिए मार्केट में सिरिंज अवेलेबल है, आप वो भी इस्तेमाल करते हैं। दूध में घी बहुत ही फ़ायदेमंद है और दूध और घी की प्रॉपर्टी सभी को पता है, उसमें बहुत सारे विटामिन्स होते हैं। गर्म दूध में घी डाल के पीने से हमारा डाइजेशन बहुत अच्छे से होता है। उससे हमारे जो अंदर चेस्ट में जितने भी कॉफ्स हैं, म्यूकस हैं, वो इजीली बाहर निकल जाता है। उससे हमें बहुत ही राहत। गाय की घी और कपूर से मसाज ज़रूर करें। अगर आपके पास गाय की घी नहीं है तो आप कोकोनट ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। एक पैन में आप गाय की घी को गरम कर लें, उसके बाद उसमें कपूर जो है उसको थोड़ा सा पाउडरी बना के आप उसमें डाल दें ताकि वो अच्छे से डिज़ोल्व हो जाएगा। एंड फिर उसे एक बाउल में डाल लें और उसमें फिर विक्स वेपर अब आप मिक्स कर दें और फिर उससे उस चेस्ट में लगाएं, उसे बैक में लगाएं और अच्छे से पाँव में लगाएं। उसके बाद उसे सॉक्स पहना दें और ये बहुत ही काम आता है। इससे आपको खांसी बहुत ही कम हो जाता है। नेज़ल स्प्रे जब सर्दी होती है, रात के टाइम में हमारा जो नोज़ है वो म्यूकस के कारण ब्लॉक हो जाता है, जिसके कारण हम ब्रीथ नहीं ले पाते हैं सही से। तो मैं आपको ज़रूर से बोलूँगी कि आप नेज़ल स्प्रे यूज़ कर सकते हैं। स्लीपिंग पोस्चर कैसे हेल्प करता है? आप लोगों ने नोटिस किया होगा कि रात में खांसी ज़्यादा होती है, भी म्यूकस होते हैं वो थ्रोट में चले जाते हैं एंड इट काजेज इरिटेशन एंड टेंड्स टू मैक्सिमाइज योर कॉफ अटैक। के लिए आप 2-3 पिल्लों को लेके सर के नीचे डाल दें। अगर आपके घर में अरोमा बर्नर हो तो आप उसे जलाकर उसके ऊपर थोड़ा कोकोनट ऑयल डाल दें, उसमें थोड़ा सा
कपूर का पाउडर डाल दें, उसे जला के रूम में छोड़ दें। जब किसी छोटे बच्चे को कोल्ड या कफ अटैक होता है तो हम सोचते हैं कि क्या ऐसा करें कि बच्चा अच्छे से सो जाए, उसके बाद फिर हम सो सकें। Bye, see you soon in another video. If love watching this, please do not forget to like, comment and subscribe to my channel. Namaste.